दोस्तों ये लड़का तो खाने में चीनी मिला देता है। अब तो दूसरा लड़का कहता है हरामखोर अब तक यहाँ खड़ा है, जल्दी जा टमाटर लेकर आ, बॉस को खाना देना है। अब तो बॉस कहता है कितनी देर और लगेगा, खाना को ऊपर लेकर आओ। तभी तो लड़का बोलता है बस 2 मिनट और। अब तो लड़का टमाटर लेकर आता है। अब तो मन में बोलता है हरामखोर शक्कर वाला मीठा खाना जब बॉस खाएगा तब तेरी अकड़ निकालेगा। अब तो लड़का खाना लेकर जाता है और कहता है हरामखोर नाक में दम कर रखा था, अब देखता हूँ कैसे होटल में रहता है। अब तो बॉस को खाना दे देता है। तभी तो बॉस खाना खाकर बोलता है किसने बनाया है ये खाना। तभी तो लड़का बता देता है। अब बॉस तो उसको बुलाता है। अब जो हुआ उससे पहले श्याम बाबा जी के नाम पर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री श्याम जरूर से लिखिए। अब तो लड़का आ जाता है। तभी तो बॉस कहता है आज से तुम मैनेजर हो इस होटल का। तभी तो दूसरा लड़का कहता है क्यों बॉस। अब तो सारा वीडियो दिखा देता है। तभी तो उसको लात मार के होटल से निकाल देता है।